प्यारे से गांव में सूरज चमक रहा था और बच्चे खेल रहे थे। तभी रिया ने एक छोटा सा पक्षी देखा जो जमीन पर गिरा हुआ था। अरे, ये पक्षी तो घायल है, रिया ने कहा। रिया ने धीरे से पक्षी को उठाया और उसे अपने घर ले गई। माँ, देखो, मुझे ये घायल पक्षी मिला, रिया ने कहा। अरे चलो इसकी मदद करते हैं, माँ ने जवाब दिया। रिया और उसकी माँ ने मिलकर पक्षी को पानी पिलाया और उसके पंखों पर पट्टी बांधी। धीरे धीरे पक्षी ठीक होने लगा। अब तुम उड़ सकते हो, रिया ने खुशी से कहा। रिया ने पक्षी को आसमान में उड़ाया दिया। पक्षी खुशी से चहचहाया। गांव के सभी बच्चे रिया की मदद करने की भावना को देखकर बहुत खुश हुए। रिया, तुमने बहुत अच्छा काम किया, एक बच्चे ने कहा। हाँ, हम भी दूसरों की मदद करनी चाहिए, दूसरे बच्चे ने कहा, और सब मिलकर खुशी से खेलने लगे, क्योंकि मदद करने में बहुत मजा आता है। एक शाम